हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल निश्रेया। आज मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगी भटूरे की एक परफेक्ट रेसिपी, जिसके सभी इंस्ट्रक्शंस अगर आप फॉलो करेंगे तो आपके भटूरे बिल्कुल मार्केट के जैसे सॉफ्ट और खाने में बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो चलिए भटूरे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम एक बड़े बोल में लेंगे 4 कप मैदा। इसमें डालेंगे आधा कप सूजी, 1 चम्मच नमक और 1 चम्मच चीनी। सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और बीच में थोड़ी सी जगह बनाते हुए इसमें हम डालेंगे आधा कप दही। दही थोड़ा सा खट्टा होना चाहिए। इसमें हम डालेंगे 3/4 चम्मच मीठा सोडा और 2 चम्मच तेल। दही, मीठा सोडा और तेल को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर इसे बाकी सभी इंग्रेडिएंट्स के साथ भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके गुनगुना पानी डालेंगे और एक सॉफ्ट डो बनाएंगे। हमें डो बहुत ही नरम बनाना है, तो शुरू में ये हाथों में बहुत चिपकेगा। आप देख सकते हैं बहुत नरम है और हाथों में चिपक रहा है। डो इसी तरह का बनना चाहिए। फिर हम हाथ में थोड़ा सा ऑयल लेंगे और ऑयल लगा करके इसको हम 5 से 7 मिनट के लिए अच्छी तरह से नीड करेंगे। जब आटा नरम हो जाएगा तब हाथों में ऑयल लेकर के हम आटे पर अच्छी तरह से ऑयल लगा देंगे और इसको हम बोल में ढक करके रखेंगे किसी गर्म जगह पर 3 से 4 घंटे के लिए। 3-4 घंटे बाद जब ये फर्मेंट हो जाएगा तो इसको हम 2 मिनट के लिए और गूंद लेंगे और फिर इसकी लोई बनाएंगे। लोई अपने अकॉर्डिंग जितना मोटा पतला बनाना चाहते हैं बनाएंगे। फिर इसको मैदा लगाते हुए जैसे रोटी को बेलते हैं उसी तरह से हम भटूरे को बेलेंगे। भटूरा हमने बेल लिया है। दूसरी तरफ हमने गैस पर कढ़ाई में तेल लिया है जिसको बहुत अच्छे से गर्म कर लिया है और हाई फ्लेम पर ही हम इसमें भटूरा डालेंगे और कलछी से दबाते हुए दोनों तरफ से इसको गोल्डन ब्राउन होने तक तलेंगे। इसे बिल्कुल वैसे ही तलते हैं जैसे हम पूड़ी को बनाते हैं। भटूरा बनके तैयार है। इसे प्लेट में निकाल लेते हैं और इसे सर्व करेंगे गर्मा गर्म छोले के साथ में। अपने नए वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी छोले की रेसिपी, तो देखना ना भूलें। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करें। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।